सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं रजा और आप देख रहे हैं रजाग्राफी। स्वागत है आप सभी का हमारे इंटरनेशनल प्राइम टाइम के इस खास एपिसोड में, जिसमें हम पूरी दुनिया की बड़ी से बड़ी खबर जल्दी जल्दी विद प्रूफ आपको बताते हैं। इस रिपोर्ट की सबसे बड़ी और सबसे पहली खबर यह है कि एर्दोगान ने फिर से फिलिस्तीन के लिए बहुत बड़ी बात बोली है, यानी ओआईसी में ज़बरदस्त बात बोली है। अब ओआईसी की मीटिंग बता दूं कि इस्तांबुल में हुई, जिसमें इस्लामिक देश यानी ओआईसी के देश शामिल हुए। ईरान इस मीटिंग में हाईलाइट रहा और इसके अलावा तुर्की हाईलाइट रहा। सबसे पहले आपको तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगान का बयान बता देता हूं। रजब तैयब एर्दोगान ने सीधा सीधा कहा है कि जब तक फिलिस्तीन देश को स्थापित नहीं किया जाता, बना नहीं लिया जाता, घोषित नहीं कर दिया जाता, उनके हक को उनको दिया नहीं जाता, तब तक इस इलाके में शांति स्थापित करना नामुमकिन है। यानी यहूदियों को सीधी चेतावनी दे दी है कि कुछ भी कर लो, शांति तब तक हो नहीं सकती जब तक तुम फिलिस्तीन को आज़ाद नहीं करोगे, फिलिस्तीनियों पर जुल्म करना बंद नहीं कर दोगे। रजब तैयब एर्दोगान ने आगे ये भी कहा कि यहूदियों को जिन लोगों ने मारा उसका बदला फिलिस्तीनियों को मारकर यहूदी ले रहे हैं, इससे उनका कोई भी हल नहीं निकलने वाला। यानी एक बार फिर से रजब तैयब एर्दोगान ने इजराइल के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। हालांकि एक्सपर्ट का कहना यह है कि पिछले कई दिनों में जिस प्रकार से एर्दोगान ने इजराइल की नरमी दिखाई, जिसके बाद सारी दुनिया के मुसलमानों ने एर्दोगान के लिए गुस्सा और नाराज़गी जताई, उसके बाद ये असर है कि एर्दोगान ने फिर से इजराइल के लिए सख्त लहजे का इस्तेमाल करना शुरू किया है। वहीं पर ओआईसी की इस मीटिंग में आपको बता दूं कि ईरान के संसद सभापति वहां पर पहुंचे। कुरान की आयतों की तिलावत करते हुए उन्होंने आगे बात बोलनी शुरू करी और उन्होंने जो सबसे बड़ी बात कही, उन्होंने ये कहा कि फिलिस्तीन और बैतुल मुकद्दस का मसला सिर्फ किसी एक देश का या सिर्फ फिलिस्तीन का नहीं है, ये दुनिया के हर मुसलमान का मसला है, जिसे जल्द से जल्द हल होना है। फिलिस्तीन मुसलमानों का है और मस्जिद अल अक्सा दुनिया भर के मुसलमानों के लिए ख़ास है, अहम है। ये इस्लाम और दीन की सबसे पहली और सबसे बड़ी निशानी है। उन्होंने कहा कि ईरान के लिए प्रायोरिटी फिलिस्तीन है, फिलिस्तीन का मुद्दा सबसे अहम है। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इसके बाद पाकिस्तान के लिए एक बुरी खबर है। पाकिस्तान इस वक्त पूरी तरह से टेंशन में है। पाकिस्तान सरकार को जोरदार झटका टीटीपी ने दे दिया है। तहरीके तालिबान पाकिस्तान ने सीज फायर को कैंसिल कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद बवाल खड़ा हो गया है। पाकिस्तान सरकार इस वक्त बड़ी मुसीबत में घिर चुकी है। सीज फायर कैंसिल करने का मतलब ये है कि अब फिर से पाकिस्तान में बड़े धमाके, उल्टे सीधे कांड, गोलीबारी, बमबारी, ये सब दोबारा से होना शुरू हो जाएगा। सीज फायर जब हुआ था तो इमरान खान सरकार ने बड़े खुश होकर खुद ही ट्वीट करके और खुद ही ऐलान करके बताया था कि अब पाकिस्तान में चैन, शांति, अमन, प्यार होगा, हमले इस तरह के कम होंगे। लेकिन आपको बता दूं कि एक बार फिर से टीटीपी ने अपने बयान से पलटी मारते हुए सीज फायर को कैंसिल कर दिया है, जिसके बाद इमरान खान सरकार की नींद उड़ चुकी है। दोस्तों, आपको पता है कि श्रीलंकाई नागरिक को पाकिस्तानियों के द्वारा जानवरों और हैवानों की तरह पीट दिया गया, मार दिया गया, जला दिया गया, जिसके बाद इमरान खान को श्रीलंका के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री से माफी मांगनी पड़ी। अब आपको बता दूं कि उसी श्रीलंका ने पाकिस्तान की जांच एजेंसियों पर नजर रखी हुई है कि भाई आप क्या जांच कर रहे हो। इसके अलावा आपको ये भी बता दूं कि इमरान खान की जो ये जांच एजेंसियां हैं, उनसे बातचीत करते हुए इमरान खान सरकार ने कहा है कि आप उनके घर वालों को मुआवजा दें। पाक हाई कमिश्नर को विदेश मंत्रालय ने बुलाया। जी हाँ, पाकिस्तान के ही विदेश मंत्रालय के हाई कमिश्नर को इमरान खान के सरकार ने बुलाया और इस पे रिपोर्ट मांगी। इसके अलावा आपको बता दूं कि श्रीलंका ने पाकिस्तान से जांच रिपोर्ट मांग ली है। पाकिस्तान की तरफ से बताया गया है कि इस मामले में अब तक 124 लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अगली बड़ी खबर यह है कि ऑस्ट्रेलिया ने चीन को टक्कर देने के लिए ऐलान कर दिया है कि अमेरिका से 40 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर, फाइटर हेलीकॉप्टर खरीदेगा, जिसके बाद से चीन और ऑस्ट्रेलिया का तनाव भी अब चरम सीमा पर पहुंच चुका है। जिस प्रकार से भारत
हथियारों की तैनाती कर रहा है चीन के खिलाफ, उसी तरह से अब ऑस्ट्रेलिया भी पूरी तरह से चीन के खिलाफ कमर कस रहा है। इतना ही नहीं, ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने कम से कम ये तो गट्स लगाए कि उन्होंने कहा कि हमारे 41 जो पुराने हेलीकॉप्टर हैं, टाइपन नाम के जो हेलीकॉप्टर हैं जिसे हमने 2007 में खरीदा था, उन हेलीकॉप्टर्स पे हमें भरोसा नहीं है। कम से कम ये बात तो उन्होंने मानी। अब आगे ऐलान किया कि वो अमेरिका से और भी हथियार खरीद कर सीधा तैनात करेंगे चीन के खिलाफ। दोस्तों, आप जानते हैं कि चीन देश को दूसरे देशों को लोन देता है और कर्ज में फंसा देता है। ऐसे में श्रीलंका पर भी भारी कर्जा चीन का अटका हुआ है। ऐसे में भारत ने बड़ी राहत देने की बात करी है। जी हां, राहत पैकेज और तो और कई सारी डील्स अब श्रीलंका के साथ भारत करने जा रहा है। मोदी सरकार ने श्रीलंका को उधार देने की बात कह दी है और राहत पैकेज देने की बात भी कर दी है, जिसके बाद श्रीलंका को काफी बड़ी राहत मिल रही है। दोस्तों, इसके अलावा आपको बता दूं, बड़ी खबर यह है कि मोहम्मद बिन सलमान जो कहीं आते जाते नहीं थे, पूरे दुनिया को उठा के अपने देश में बुला लेते थे कुछ भी करना होता था, लेकिन अब जब से डोनाल्ड ट्रंप गए हैं, उनको अपनी कुर्सी बचाने के लिए बहुत कुछ करना पड़ रहा है। अब वो कल तक तो यूएई में थे, अब वो कुवैत पहुंच गए हैं और कुवैत के साथ अपने संबंध ठीक करने के लिए राजी हो गए हैं। उन्होंने कहा है कि कुवैत के साथ अपने रिश्ते ठीक करने के लिए हमें जो भी करना पड़े हम करेंगे। इसके अलावा बड़ी खबर एक और, चीन हमेशा दूसरे के डिजाइन और दूसरे काम को चुरा के अपना वो काम कर लेता है। अब अमेरिका के सुपर प्लेन के डिजाइन को चुरा के सेम उसी डिजाइन का सुपर प्लेन चीन बना रहा है, जो पूरी दुनिया घुमा देगा आपको सिर्फ और सिर्फ 1 घंटे में। आपको पता है कि ग्लोबल टाइम्स चीन का सरकारी मीडिया है। अब सरकारी मीडिया के द्वारा चीन ने अमेरिका को धमकी दे डाली है। उन्होंने कहा है कि अगर ताइवान को बचाने के लिए अमेरिका के फाइटर जेट आते हैं तो हम उन पर गोली चलाने से पीछे नहीं हटेंगे। अब इस बयान के बाद अमेरिका को चिढ़ना जरूरी है, आग लगना जरूरी है। अब इसी बयान के बाद से अमेरिका में हड़कंप मच गया है और आपको यह भी बता दूं कि दोनों देशों के बीच में तनाव की स्थिति बरकरार है और तो और तनाव बढ़ चुका है। दोस्तों, इसी के साथ भारत ने अपनी ताकत को बढ़ा लिया है। भारत ने अपनी ताकत को बढ़ाते हुए DRDO ने बयान दिया है कि नया रॉकेट लॉन्चर उन्होंने पूरी तरह से, यानी रॉकेट जो है पूरी तरह से सफलतापूर्वक, जिसका टेस्ट कर लिया। आपकी स्क्रीन पर वीडियो लगा रहा हूं, आप देख सकते हैं। पनिका ER नाम की मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर सिस्टम है, जिसको सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया गया है। आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर, ये खतरनाक रॉकेट भारत की ताकत में इससे इजाफा हो गया है। तुर्की का दुश्मन है ग्रीस। जी हां, ग्रीस बुरी तरह से चिढ़ता है तुर्की से। अब वही ग्रीस $9.4 बिलियन के हथियार अमेरिका से खरीद रहा है, जिसे अमेरिका ने अप्रूव कर दिया है। इसीलिए कहते हैं एक से बढ़कर एक जलील अमेरिका इजराइल। अमेरिका चिढ़ता है तुर्की से, लेकिन खुद औकात नहीं है लड़ने की, तो उसके दुश्मन को हथियार बेच देगा और कहेगा बेटा लड़ो। दोस्तों, एक और कंट्री है फिनलैंड, उसको डर रहता है रशिया का। अमेरिका का यार है, मतलब यार नहीं है, अमेरिका का गू खाने वाला फिनलैंड। अब आपको बता दूं कि रशिया का इतना इसको खौफ है कि ये अमेरिका से अमेरिका का सबसे ताकतवर फाइटर जेट F-35 विमान खरीदने वाला है। और सुनिए किस तादाद में, 64। जी हाँ, 64, एक साथ 64 F-35 विमान लेने वाला है, यानी पूरी तरह से जंग के लिए तैयारी। 2025 और 2030 के बीच में ये 64 यानी 64 F-35 विमान फिनलैंड के पास आ जाएंगे। दोस्तों, इसी के साथ आपको बता दूं कि अमेरिका में अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ है। जी हाँ, कुदरत का अजाब बड़ी बुरी तरह से आया है। खतरनाक तूफान में अब तक 60 लोग मारे जा चुके हैं और तो और तस्वीरें ऐसी हैं कि आपका दिमाग झल्ला जाए। अमेरिका के केंटकी इलाके में खतरनाक चक्रवाती टाइप का एक तूफान आया, जिसने कम से कम 60 लोगों की जान ले ली। सैकड़ों लोग बेघर हो चुके हैं और सैकड़ों लोग बुरी तरह से घायल हैं। आइए कुछ खौफनाक तस्वीरें आपको उस तूफान की दिखा देते हैं। Doing search and rescue here. Hello?
ये था रजाग्राफी का इंटरनेशनल प्राइम टाइम, सारी दुनिया की बड़ी बड़ी खबर एक ही रिपोर्ट पे। कैसा लगा आपको ये प्राइम टाइम? अपनी राय कमेंट में लिखिए, रिपोर्ट को शेयर कीजिए। मैं हूं रजा और आप देख रहे हैं रजाग्राफी। जय हिंद।